हेलो फ्रेंड्स, मैंने मंगाया अपनी न्यूबॉर्न बेबी के लिए बेबी हग के सिंगल प्लाई रैपर सेट ऑफ 3 जो कि 100% कॉटन है और सॉफ्ट एंड कंफर्टेबल इस पर लिखा है। आइए चेक करते हैं कितने कंफर्टेबल और कितने सॉफ्ट हैं। देखिए इसमें ये 3 हैं और मुझे बेबी के नीचे बिछाने के लिए कॉटन की टॉवल टाइप चाहिए थी और बिल्कुल एग्जैक्टली साइज़ बहुत अच्छा है इसका। काफ़ी चौड़ी है ये और स्क्वायर साइज़ में है और आपका बेबी अच्छे से रैप भी हो सकता है इसमें कलर। और इसमें ये 2 और कलर हैं सेम साइज़ के, तो आप इसे मंगवा सकते हैं। काफ़ी अच्छा कपड़ा है। थैंक यू।